पता है सफिक्स 200 टैबलेट कब लेना चाहिए, नहीं पता तो कोई बात नहीं, पूरी जानकारी आपको हिंदी में दी जाएगी। क्या डोज होता है, क्यों लेना चाहिए, कैसे यह वर्क करता है। तो दोस्तों पहले हम बात करेंगे सफिक्स 200 टैबलेट के बारे में। इसे जो बनाता है वह सिप्ला कंपनी है। इसका जो पैक है वह टैबलेट का कॉस्ट जो इसका है 9, जो मार्केट में ज्यादा भी हो सकता है। इसके अंदर जो मॉलिक्यूल ऐड किया गया वो सिंगल मॉलिक्यूल सब्जी है। सफग में एक एंटीबायोटिक से बिलोंग करता है। तो जब आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तब इसे दिया जाता है। जैसे कि अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन कुछ इस तरह का हुआ, जैसे कि आपका रेस्पिरेटरी से रिलेटेड जब आपको निमोनिया हो जाती है, या जैसे कि आपके चेस्ट में कफ हो जाती है, और जैसे कि आपको सर्दी खांसी जुकाम है जो 2 दिन से ज्यादा हो गया है, या जैसे कि आपका यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, नाक कान गले में आपको इन्फेक्शन है बैक्टीरियल या साइनस, या आपका जहां पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो जैसे कि अगर आपको बुखार 2 दिन से ज्यादा हो गया है जिसमें आपको कफ वगैरह है, या जैसे कि आपको टाइफाइड फीवर है, तब इसे डॉक्टर देते हैं। या जैसे कि आपको ओटीटी मीडिया हुआ तब इसे डॉक्टर देते हैं। कान से रिलेटेड समस्या रहती है जिसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन रहता है, ये काफी अच्छा है और बहुत जल्दी आपको इसका बेनिफिट मिलता है। जैसे कि अगर आपको बुखार 2 दिन से ज्यादा हो जाता है तभी डॉक्टर से प्रिस्क्राइब कर। तो दोस्तों अगर इसके डोज के बारे में बात करें तो अगर आप एक एडल्ट पर्सन है तो इसका जो डोज रहता है वह ट्वाइस डेली डोज रहता है। मॉर्निंग में 1 और इवनिंग में 1। जहां तक हो आप खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, पहले भी ले सकते हैं, लेकिन खाना खाने के बाद लेंगे तो आपको जैसे कमजोरी वगैरह नहीं फील होता है। अगर आपको कोई डोज मिस कर जा रहा तो सिंगल डोज फॉलो करें। इससे 5 दिन तक आपको दिया जाता है। 5 दिन का कोर्स में आपको जो काफी ट्रीटमेंट जो रहता है वह काफी अच्छे से हो जाता है और आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन दूर हो जाता है। तो आप इसे 5 दिन तक जरूर फॉलो करें। अगर आप इसे लेना चाहते हैं, खाना चाहते हैं, तो एक बार जरूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर आप खुद से लेंगे, अगर इसे इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है कि आपको इस तरह के कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है, जैसे कि आपको उल्टी आ सकती है, जिम चला सकता है, पेट में गैसेस आप चल हो सकता है, और जैसे कि एसिडिटी वगैरह बढ़ सकती है। यह हर किसी में नहीं, किसी में देखने को मिलता है। तो अगर आपको वीडियो जरा सा भी इंफॉर्मेशन लगती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, यह जानकारी अपने दोस्तों में भी शेयर करें।